हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, ये आपके सामने वोल्टास का यूनिट है डेल10। अगर ऑडियो यूनिट बहुत ज़्यादा साउंड करता है, बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, तो उस समय आप उसको कैसे ठीक कर सकते हैं और ये जो आवाज़ें होती हैं वो कहाँ से निकलती हैं, किस तरीके से उसको ठीक कर सकते हैं। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपका जो ऑडियो यूनिट है जहाँ पे रखा है वो चीज़ जो है लेवल में होना चाहिए, चाहे आपका जैसे कि छत पे रखा हो या फिर आपका वॉल स्टैंड पे होना चाहिए। तो वॉल स्टैंड जो है अप एंड डाउन नहीं होना चाहिए, मतलब जो वॉल स्टैंड है वो अच्छे से लगा होना चाहिए। तो ये चीज़ आपको नोट करनी है। प्लस वॉल स्टैंड में कभी कभी ऐसा होता है जब काफ़ी टाइम हो जाता है, मतलब वो पुराना हो जाता है, तो उसमें फास्टनर वगैरह होते हैं वो अच्छे से नहीं लगे होते हैं। तो वो भी आपको देख लेना है कि ऐसा तो नहीं फास्टनर निकल रहा है, तब भी वहाँ पे साउंड करेगा, अप एंड डाउन हो जाएगा, मतलब अनबैलेंस हो जाएगा ऑडियो यूनिट जहाँ पे रखा होगा वॉल स्टैंड पे। तब वो चीज़ आपको देखना है। नीचे आपको बेस देखनी है कि बेस एकदम ओके होना चाहिए, परफेक्ट होना चाहिए, फिर उसके बाद जो है साउंड नहीं करेगा। उसके बाद आपको चेक करना है कि आपका जो ऑडियो यूनिट है नीचे की साइड क्या होता है, इसमें स्क्रू लगे होते हैं। ये आप देख रहे हैं सारे स्क्रू लगे हैं बॉडी में, और ऊपर की साइड भी लगे हैं। तो ये जो स्क्रू होते हैं ये लूज़ नहीं होना चाहिए। अगर ये लूज़ होते हैं या फिर ये निकल जाते हैं या फिर ये जो होता है ऑडियो यूनिट में अच्छे से टाइट नहीं होते हैं, फिर वहाँ पे क्या है साउंड होती है, मतलब साउंड बहुत ज़्यादा होता है, बॉडी बहुत ज़्यादा साउंड करती है। तो सबसे पहले आपको क्या है नीचे जो है बेस है वो चेक करना है। उसके बाद जो है स्क्रू वगैरह हर एक स्क्रू आगे पीछे जो भी बॉडी में जितने भी लगे होते हैं, ऊपर के टॉप वाले कवर में लगे होते हैं, वो सारे स्क्रू आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। उसके बाद जो है आपका साउंड की प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो जाएगी। फिलहाल अभी तक आपको ये सारी चीज़ चेक करना है जो मैंने आपको बताई। उसके बाद आपको देखना है सामने की जो जाली लगी है, फिलहाल इसमें हमने एक टेम्परेरी जाली लगाई है। बाकी इसका जो कवर है वो भी हमने ले लिया है, जब तक इसका जो है ये आप देख रहे हैं आगे के लिए होता है ऑडियो यूनिट में लगा होता है। तो फिलहाल हमें उस समय नहीं मिली थी, अभी ये मिल गई। बाकी हम इसको निकाल के इसको लगा देंगे। तो ऐसा होता है इसकी अगर स्क्रू आपको अच्छे से प्रॉपर तरीके से अटैच नहीं होते हैं इसमें, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पर, तब भी वो साउंड बहुत ज़्यादा करता है। अगर आपका ये बॉडी ब्लेड से टच होता है फिर भी वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो हम क्या करेंगे, अगर आपका लूजिंग बहुत ज़्यादा है इसमें, जैसे कि आप देख रहे हैं ये लूजिंग है, आपके 2 स्क्रू लगे हैं, 2 नहीं लगे हैं नीचे की साइड, तो वो जब चलेगा तो साउंड करेगा, कट कट की आवाज़ आएगी बहुत ज़्यादा। तो आपको इस जाली भी चेक कर लेना है कि ये जाली अटैच नहीं होना चाहिए। प्लस आगे जो कवर हम फिलहाल अभी तो ये कवर लगा देंगे, अब कोई दिक्कत नहीं रहेगी। तो अगर आप टेम्परेरी कोई जुगाड़ करना चाहते हैं तो वो भी आपको प्रॉपर तरीके से करना है। जैसे कि मैंने ये वाली जाली लगाई तो ये भी ठीक रहती है। अगर ज़्यादा हम एक्स्ट्रा काट देंगे तो ये बॉडी टच होगी, जब ऑडियो यूनिट चलेगा तो वहाँ पे साउंड होगा। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है, ठीक है। यहाँ पे सारे स्क्रू एकदम प्रॉपर अटैच होना चाहिए। उसके बाद एक चीज़ और आपको चेक करना है, ये जो कवर होता है ऐसा होता है, कवर अगर लूज़ होता है या अच्छे से इसके लॉक फिट नहीं होते हैं फिर भी ये बहुत ज़्यादा साउंड करता है। तो आपको देख लेना है कि इसका स्क्रू एकदम प्रॉपर तरीके से अटैच होना चाहिए, इसकी वायर यहाँ से निकलना चाहिए और इसकी लॉक ऊपर से अच्छे से फिट होना चाहिए, तब ये साउंड नहीं करेगा। अगर लूजिंग होगी, लॉक अच्छे से फिट नहीं होगा, तब ये साउंड करेगा। इस चीज़ को भी आपको नोट करना है। ये वाला जो कवर होता है जो वायरिंग की सेफ्टी के लिए होता है, पानी वगैरह ना जाए इसमें, तो वायर भी सेफ रहते हैं इससे। उसके बाद जो है मैं इसको ओपन करके, ये देख रहे हैं टॉप उठा के इसको फिर आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे एक चीज़ और देख ले, इसके अंदर लगा होता है फ़ैन मोटर, ठीक है। ये फ़ैन मोटर आप देख रहे हैं। यहाँ पे फ़ैन मोटर में क्या होता है, अगर ये स्क्रू इसमें अटैच नहीं हुआ अच्छे से इस बॉडी में, ये देखें इस बॉडी में अटैच नहीं हुआ या फिर पत्ती जो होती है बैंड हो जाती है, तब ये साउंड करता है बहुत ज़्यादा। उसके बाद जो है इसका फ़ैन होता है, फ़ैन मोटर आप देख रहे हैं। ये मैं ओपन करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ। फिलहाल ये जो है स्क्रू आपको देख लेना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे देख रहे हैं आप, इसके अंदर कंप्रेसर की साइड से एक पैनल लगा होता है, यहाँ पे कैपेसिटर वगैरह रखा होता है। प्लस आपका ये वाला जो है पैनल होता है जो कंप्रेसर की साइड से आता है। ये अगर ये लूज़ हो जाता है या फिर इसमें जो होता है बैंड हो जाता है या फिर नीचे के स्क्रू ओपन हो जाते हैं, वो भी मैं आपको पूरा ओपन करके दिखाऊंगा। फिलहाल यहाँ से आपको जो स्क्रू है ये अच्छे से टाइट होना चाहिए। ये दोनों पत्ती किसी किसी ऑर्डर में होती है, किसी में नहीं होती है, बट ये हर एक में होती है, हर एक कंपनी में होती है, कोई भी हो। कंप्रेसर की साइड लगी होती है ये वाली पत्ती, ठीक है। ये आप देख रहे हैं इस तरीके से, ये होती है पूरी बैंड इस तरीके से। तो इसको अच्छे से अटैच होना चाहिए, अगर नहीं हुआ तो ये वाइब्रेट करेगा बहुत ज़्यादा। अच्छा एक चीज़ और भी है, यहाँ पे आप देख रहे हैं जैसे ये स्क्रू नहीं है यहाँ पर, ठीक है, तो बहुत ज़्यादा साउंड करेगा। तो इस चीज़ को आप देख लेना है, बॉडी से अटैच होना चाहिए। ये सारी चीज़ आपको स्टेप बाय स्टेप चेक करना है। अभी फिलहाल मैं इसको पूरा ओपन करके फिर मैं आपको दिखाता हूँ कि अंदर से आपको क्या क्या एहतियात रखना चाहिए जिससे कि ये साउंड ना करे। तो फिलहाल ये जो कवर है मैंने ओपन कर दिया है अच्छे से, इसको आपको समझाने के लिए। फिलहाल ये वाला जो कवर है हमें साइड रख देते हैं, ठीक है। और उसके बाद मैं आपको अच्छे से समझाता हूँ। तो ये आप देखें, ये जो फ़ैन ब्लेड है, मतलब इसका फ़ैन का जो ब्लेड है वो अगर कहीं टच होगा तब भी ये बहुत ज़्यादा साउंड करेगा। तो आप इसके इस ब्लेड को चेक कर लेना, क्योंकि ऐसा होता है कभी कभी इसमें अंदर से एक साफ्ट होती है, जो साफ्ट निकलती है ये वाली साफ्ट, तो उसके अंदर जो आकार होता है वो अगर बढ़ जाता है, फैल जाता है,
तो ये जो है इसमें प्ले आ जाती है और इसमें चाल हो जाती है, तो इस वजह से भी ये साउंड करता है, क्योंकि ये प्रॉपर तरीके से नहीं चल पाएगा तब वहाँ पे ये दिक्कत आएगी। उसके बाद आपको देखना है कि आपकी जो मोटर होती है, यहाँ पर आप देख रहे हैं ये मोटर लगी होती है किसके अंदर, ये मोटर है, ठीक है, जो हीटिंग को ऑन करती है। तो अगर ये मोटर आपकी अंदर से बुश ख़राब हो जाते हैं तब ये दिक्कत आती है, फिर किसी में बेयरिंग होती है तब भी ये दिक्कत आती है। जो ओल्ड वाली होती है उनमें बेयरिंग होते हैं, फिलहाल ज़्यादातर उसी पे ये मोटर होती है, तो इसकी वो साफ्ट कट जाते हैं तब भी साउंड करती है। फिर बेंडिंग में दिक्कत होती है तब भी ये साउंड करती है। तो आपको मोटर को भी चेक कर लेना है। प्लस आपके मोटर के जो स्क्रू होते हैं वो प्रॉपर तरीके से अटैच होना चाहिए चारों। अगर ये लूज़ होंगे तो वहाँ पर क्या होगा, बहुत ज़्यादा साउंड होगा और फिर दिक्कत आएगी। तो अभी क्या है, हमने ये वाला कवर भी इसको ओपन कर दिया और उसको बहुत ज़्यादा डिटेल से मैं डीपली समझाऊंगा, जिससे कि आपको अच्छे से समझ आए। इसके बारे में मैंने ऑलरेडी आपको बता दिया किस तरीके से आपको इसको अटैच करना है, ठीक है। ये वाला कवर ही मैंने आपको बता दिया था। यहाँ पे क्या होता है, नीचे भी एक स्क्रू लगा होता है, ठीक है, ये देख रहे हैं। अगर ये ओपन हो जाए फिर भी साउंड करेगा। अब मेन जो प्रॉब्लम है वो आप सुने। यहाँ पे कंप्रेसर है, कंप्रेसर की जो रबड़ लगी होती है, तीनों रबड़ लगी होती है, अगर ये गल जाती हैं या फिर इसमें ये होता है जल जाती है किसी वजह से, जैसे कि आपने वेल्डिंग करा उस समय ध्यान नहीं दिया, तब ये दिक्कत आती है कि कंप्रेसर की जो बेस होती है वो नीचे लगती है। मतलब कंप्रेसर का जो डाउन वाला पार्ट होता है वो बेस से टच हो जाता है, फिर वहाँ पे बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो आपको उसको भी चेक करना है कि आपका जो कंप्रेसर का साउंड है वो नहीं हो, तो उसके लिए आपको रबड़ देखना है कि जो प्रॉपर है तीनों तरीके से अटैच होना चाहिए। प्लस उसके बाद बात करते हैं कैपिलरी ट्यूब। कैपिलरी ट्यूब जैसे कि आप देख रहे हैं अभी यहाँ पर इस तरीके से, अगर आपका बेस टच होगा, मतलब बेस से ये टच होगी कैपिलरी ट्यूब, या फिर आपका ड्रायर बेस में लगेगा तो वहाँ पे साउंड होगा। एक तो नॉर्मल साउंड होता है कंप्रेसर का, वो तो फिलहाल होता ही है। अगर आपका ट्यूब कहीं पे अटैच होगा, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यूँ किया, आप देख रहे हैं, आप कंप्रेसर जब चलेगा तो उसके बाद ये साउंड करेगी, मतलब कैपिलरी ट्यूब जो है पाइप में अटैच होगी और फिर ये साउंड होगा। तो इसको आपको देख लेना है, पाइप जो है पाइप से कैपिलरी ट्यूब अटैच ना हो, या फिर पाइप से टच नहीं होना चाहिए। वो मैं आपको दिखाता हूँ फिलहाल इधर से। ये आप देख रहे हैं ये वाला जो पाइप होता है, अच्छा ये रबड़ होती है बैलेंसिंग इसीलिए मतलब बनाए रखती हैं कि ये जो रबड़ है लगी होती है ये टच ना हो पाइप इससे कंप्रेसर से, या फिर पाइप से पाइप टच ना हो, इसलिए ये रबड़ लगी होती है जिससे कि साउंड ना हो। तो इस चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है कि ये जो साउंड है बिल्कुल नहीं होना चाहिए, पाइप कंप्रेसर से अटैच नहीं होना चाहिए, आपके जो वॉल होना चाहिए वॉल भी एकदम लूज़ नहीं होना चाहिए, इनके स्क्रू वगैरह अच्छे से टाइट होना चाहिए। इससे क्या होगा, आपका कंप्रेसर साउंड नहीं करेगा। ये चीज़ आपको नोट करनी है अपने ऑल्टरनेट में, जो भी अगर साउंड करता है। तो इस तरीके से आपको देखना है, ये सारी चीज़ आपको चेक करनी है। उसके बाद बात करते हैं कि अगर आपका हीटिंग कंडेंसर, अगर इसमें स्क्रू नहीं लगे होते हैं तब भी ये दिक्कत देता है कि आपका ये हिलेगा, फिर ये है जब आपका कंप्रेसर चलेगा तो साउंड बहुत ज़्यादा होगा। इस चीज़ का भी आपको एहतियात रखना है। अब बात करते हैं कि आपका रोटरी कंप्रेसर होते हैं, उनमें क्या होता है, रोटरी कंप्रेसर में थोड़ा बहुत साउंड होता है, ठीक है। अगर रोटरी कंप्रेसर में थोड़ा बहुत साउंड है, उसके अंदर बाद भी अगर बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है तो उसके अंदर रूटर में दिक्कत होती है, तभी ये दिक्कत आती है कि आपका कंप्रेसर ओवर साउंड करता है। फिर उसमें क्या होता है, कूलिंग तो करता है अवॉइड, फिर भी साउंड बहुत ज़्यादा होता है, तो आपके अंदर रूटर में दिक्कत हो जाती है। फिर अंदर बेंडिंग में भी दिक्कत होती है कभी कभी, तब भी ये साउंड बहुत ज़्यादा करता है। रोटरी कंप्रेसर जो होते हैं वो कम साउंड करते हैं, बट जो रेसिव कंप्रेसर होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा साउंड होता है नॉर्मली। अगर कंप्रेसर आपका बहुत ज़्यादा पुराना हो जाता है तो उसकी भी आवाज़ थोड़ी चेंज हो जाती है, जैसे 20 साल 15 साल ओल्ड हो जाता है कंप्रेसर। कुछ कंप्रेसरों सब में नहीं, कुछ में होती है, साउंड ज़्यादा आ जाता है। उसके बाद अगर आपका कंप्रेसर बहुत ज़्यादा ही साउंड कर रहा है तो आपके कंप्रेसर के अंदर से ही दिक्कत होती है बहुत ज़्यादा, तभी दिक्कत आती है। या फिर आपका जो रेसिव कंप्रेसर लगा होता है तो वहाँ पे साउंड बहुत ज़्यादा होता है, तो उसको आप इग्नोर मारें, क्योंकि ओल्ड वाले जो कंप्रेसर होते हैं उनमें बहुत ज़्यादा साउंड होता है। तो जैसे कि मैंने आपको बताया वैसे ही आपको इसको स्टेप बाय स्टेप चेक करना। उम्मीद है कोई दिक्कत नहीं आएगी। जिस तरीके से मैंने आपको बताया उस तरीके से अगर आप चेक करेंगे तो कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। जैसे कि मैंने आपको बताया उसी तरीके से आप चेक करें। स्टेप बाय स्टेप हर एक स्क्रू चेक करना है आपको, बेस चेक करना है, पाइप चेक करना है, ब्लेड चेक करना है, कंप्रेसर की रॉड चेक करना है, यही सारी चीज़ें होती हैं। अगर आपका कंप्रेसर बहुत ज़्यादा साउंड कर रहा है तो आप इस तरीके से अगर उसको देखेंगे, चेक करेंगे तो उम्मीद है कोई दिक्कत नहीं आएगी और आपकी जो प्रॉब्लम है वो भी सॉल्व हो जाएगी। तो जब आप फिट करेंगे एक एक चीज़ तो आपको देख लेना है कि हर एक स्क्रू है अच्छे से टाइट कर देना है, कोई स्क्रू नहीं रह जाए जिससे कि वहाँ पे लूजिंग रहेगी, फिर साउंड करेगा। तो इस तरीके से जैसे कि मैंने आपको बताया वो आपको चेक करना है हर एक चीज़। तो ये फ्रेंड्स वीडियो कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यूज़ के चैनल को सब्सक्राइब कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग।